अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपको दिखाएंगे ये किचन का फ्रेम कैसे बनाया जाता है। कल शॉर्ट्स वीडियो में आपने शायद देखा हो, ये जब कटिंग कर रहे थे इस लकड़ी की, अब ये फ्रेम बना रहे हैं वो सामने वाले हिस्से का, नीचे वाले हिस्से का, इस हिस्से का फ्रेम बना रहे हैं। लकड़ी की कटिंग इन्होंने की हुई है। अब ये बस इसको जोड़ रहे हैं, पहले ग्लू लगा रहे हैं, उसके साथ बाद में ड्रिल के साथ पेज को टाइट किया जा रहा है। ये इधर से ऊंचा रखा हुआ ना मैंने, इसलिए ये नीचे रख रहे हैं सपोर्ट के लिए। अब वहाँ से उतार दिया है बराबर करके। ये पेच लग गया है। वुड राइजन का ग्लू इस्तेमाल हो रहा है और इम्पोर्टेड गैल लकड़ी है ये। ये लकड़ी थोड़ी ज़्यादा वाइड है, चौड़ी है, ये एंड पे लगी है। वो एंड वाला पीस भी इससे ज़्यादा चौड़ा है इनसे।
सेंटर से फ्रेम को पहले बैलेंस कर रहे हैं। चलो हुण की लगे करें उधर भी है वो उत्थे लगता नुक्कर और आराम ना हो भाई आराम ना आगे बोर्ड नवा लवाया वा आ शीटा तो साइड से कर लवें तुहाडी जगह बनती आ जी इदा करिश्मा रखा जाना अब ये रंधे की मदद से ये आपको जो चीज़ नजर आ रही है फिनिशिंग लाई जाएगी। फ्रेम तैयार हो गया लेकिन इसकी अभी फिनिशिंग नहीं हुई, वो कर रहे हैं अब। ये देखें प्लेन जगह हो जाएगी। ठीक है जी, फिर आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।